ये हम लोग एंटी बर्ड नेट का काम करते हैं। कबूतर, जिसे कबूतर जाली बोलते हैं। अक्सर क्या होता है, कबूतर बालकनी में आ जाते हैं, गंद फैलाते हैं। आप देख सकते हैं इस ग्रिल पे पूरे अच्छी तरह से देखिए कितना बीट किए हैं, कितना बुरा सा लगता है। ये देखिए कैसे आने के लिए फरफरा रहे हैं वो। क्या होता है, पूरा बीट कर देता है। अक्सर क्या होता है, कपड़े लोग डालते हैं बालकनी में, उस पर बीट करते हैं, उससे बीमारियों होते हैं। कबूतर के बीट में काफ़ी स्मेल होते हैं, हाँ एसिड होते हैं। और आप ये देख सकते हैं इन्होंने झूमर लगा रखे थे, इसकी देखिए हालत क्या है। कबूतर बैठ बैठ की क्या हालत कर दिया था इनकी। बट सर आप कह रहे हैं मुझे हर चीज़ से समस्या का सॉल्व मिल गया है। इनके पौधे के भी देखिए क्या हाल थी। सर थोड़ा आप बता दीजिए। ये सबसे ज़्यादा कबूतरों से परेशान है क्योंकि सुबह देखो और यहाँ पर पूरी गंदगी गंदगी मिल रही। ये मेरी ग्रिल है, ग्रिल की भी पूरी गंदगी मिलना और मतलब अनहाइजेनिक हो रहा था पूरा का पूरा, अच्छा नहीं लगता था। कितनी भी साफ़ सफाई कर लो कोई इलाज ही नहीं था। फिर एक दिन मैंने ऐसे ही सर्च करा, उनका कॉन्टैक्ट नंबर मिला मेरे को गूगल पे, तो मैंने बुलाया, तो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, प्रॉपर फिटिंग के साथ।